زدني علما. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، میری دعا ہے کہ آپ سب خوش رہیں، آباد رہیں۔ ویورز، یہ ہے الرحمان ٹریڈرز اور یہ ان کی شاپ جو ہے وہ کالج روڈ رابل پنڈی میں موجود ہے، اور چلیے چلتے ہیں ان سے کچھ بات چیت کرتے ہیں۔ السلام علیکم بردر، کیسے ہیں آپ؟ اچھا بردر، آپ نے مجھے جو ہے وہ کچھ ریٹس دینے ہیں سولر پینل سے۔ ہمارے جو ویورز ہیں وہ سولر پینل جو ہے 550 واٹس کی کیٹیگری میں، پرٹیکولرلی ہائمو 6 لانجی کے، اس کے آپ نے مجھے ریٹس جو ہیں وہ دینے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ سے مزید اس کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کرنا چاہوں گا، تو سب سے پہلے بھائی آپ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کروا دیں اور اپنی شاپ کا جو ہے وہ بھی ایڈریس بتا دیں۔ میرا نام ہے محمد اکمل اور میں الرحمان ٹریڈرز کو رن کر رہا ہوں، اور سولر پینلز ہمارے پاس ہیمو 6 کے موجود ہیں اور 565 واٹس میں ہیں۔ ہیمو 6 اس ٹائم لانجی کا بیسٹ پینلز ہیں۔ ہائمو 5 اور ہائمو 6 میں اگر آپ ڈیفرنشیٹ کریں کہ ان میں پرٹیکولرلی کیا ڈفرینس ہے، ان کی پرائس میں کیا ڈفرینس ہے؟ سر، ایک تو ہیمو 6 جو ہے وہ لیٹسٹ ماڈل ہے، وہ اس چیز کو ڈیزائن کیا گیا ہوا کہ سردیوں میں جیسے کہ عام لوکل ان پینلز جیسے ہیمو 5 یا ہیمو 4 یا کوئی کینیڈین وغیرہ جنکو وغیرہ کے پینلز، یہ پینل سردیوں میں ان کی کیپیسٹی جو تھی نا پاور جنریشن کی وہ 50-60% آ جاتی تھی، مگر یہ واحد پینلز ایسا ہے ہیمو 6 جو ہے یہ سردیوں میں ونٹر سیزن میں 75% پلس دے رہا ہے یہ افیشنسی اپنی، اس وجہ سے ہیمو 6 کو زیادہ لوگ پریفر کر رہے ہیں۔ گرمیوں میں تو یہ دونوں ہی ایک جیسے ہوں گے۔ جیسے ہائمو 6 لانجی کا ابھی بوم ہے اور لوگ جو ہے وہ اس کو پریفر کر رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ کا بالکل ایک مارکیٹ میں کمپیٹیٹر موجود ہے جنکو این ٹائپ کا پینل، اور اگر ہم ان دونوں میں کمپیریزن کریں تو آپ مارکیٹ میں ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ ان میں سے کون سا بیٹر آؤٹ پٹ دے رہا ہے؟ اس میں بیٹر آؤٹ پٹ جو ہے وہ لانجی دے رہا ہے، شروع سے تھرو آؤٹ 4-5 سال سے لانجی جو برانڈ ہے وہ اس بیٹر رہا جنکو سے، تو زیادہ بیسٹ ہیمو 6 لانجی کا ہی بیسٹ ہے۔ مطلب کیا ان ٹرمز آف پاور اگر ہم دیکھیں اس کو، کیا آپ پاور کی بات کر رہے ہیں یا پھر آپ لو لائٹ کنڈیشنز میں پرفارمنس کی بات کر رہے ہیں، یا پھر آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ ایفیشنسی کی بات کر رہے ہیں کہ یہ کم ایریا میں زیادہ انرجی پروڈیوس کرتا ہے؟ سر دیکھیں، لانجی میں جو ہے کہ ایک تو پرفارمنس وائز ایک اچھا ہے، دوسرا یہ اس کا جو فریم کا سائز ہے وہ بیسٹ ہے، اور تھرڈ جو آپشن یہ ہے کہ ان کا نام زیادہ ہو چکا ہے لانجی کا، انہوں نے 5 سال سے اپنی کوالٹی کو گرایا نہیں ہے، جن کو کی کوالٹی اب اوپر نیچے ہوتی رہتی ہے۔ سر اب آ جاتے ہیں پرائس کی طرف، پہلے یہ مجھے بتائیے کہ ہائمو 5 جو ہے وہ آپ کے پاس اگر اویلیبل ہے یا مارکیٹ میں اویلیبل ہے تو اس کی پرائس میں اور ہائمو 6 کی پرائس میں کتنا ڈفرینس ہے تقریباً؟ ہائمو 5 جو ہے لانجی کی وہ جی اس ٹائم چاہ رہی ہے 57 روپیز پر واٹ، اور ہائمو 6 جو ہے وہ 62 روپیز پر واٹ جا رہی ہے۔ تو آپ ہمارے ویوز کو یہ پینل جو ہے وہ بیک سائڈ سے بھی دکھائیے گا۔ تو ویوز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سنگل گلاس مطلب ہے، ڈبل گلاس نہیں ہے، یہ سنگل گلاس پینل ہے، ون سائڈڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس کا آپ کو ساری اسپیسیفیکیشنس اس کے اوپر مل جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اس کا جو بار کوڈ ہے وہ بھی دیکھتے ہیں، اس کا بار کوڈ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ شیشے کے اندر ہوتا ہے، یہ بار کوڈ شیشے کے اندر، بار کوڈ دیکھنا بہت ضروری ہے، اس سے آپ لانجی کی جو ایپ ہے یا پھر آپ بار کوڈ کی کوئی بھی ایپ ہے اس کے تھرو آپ اس کو سکین کر کے اس کی ساری معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اب میں بھائی سے کہوں گا کہ اس ہائمو 6 پینل کے ڈاکیومنٹ بھی آپ کو شو کروائیں اور مزید جو ہے ڈاکیومنٹ کے بارے میں معلومات جو ہے وہ آپ کو فراہم کریں۔ جی السلام علیکم، جی یہ ہیمو 6 ہے، اور یہ ہیمو 6 کا جو پینل ہے نا 565 واٹس میں، اس میں جو ہے یہ جو اوریجنل پینلز ہوتا ہے وہ ویریفائی ہوتا ہے بار کوڈ سکینر سے بھی اور پلس وہاں سے بھی، ٹھیک ہے، اوپر جو اس کے اندر سیریل نمبر 5 ہوتا ہے، پلس اس کے ساتھ اس کے ہوتے ہیں لیگل ڈاکومنٹس، امپورٹ ڈاکومنٹس جس کو بولتے ہیں، جس میں پری شپمنٹ، پی ایس آئی، یہ ساری ڈیٹیلز ہوتی ہیں، اور اس کے ساتھ ایک یہ پورا پائلٹ ہوتا ہے 36 پیس کا، تو اس کے ساتھ ایک ڈاکومنٹس ہوتا ہے جس کے اندر سیریل نمبر مینشن ہوتے ہیں، تو کوئی بھی کلائنٹ ہمارے
हमारे से परचेस करता है ना, तो वो उसके अंदर सीरियल नंबर को मैच करता है, क्योंकि पीछे स्टीकर तो चेंज हो सकता है, बाकी चीज़ें भी चेंज हो सकती हैं, लेकिन जो सीरियल नंबर अंदर पंच हुआ हुआ है और जो डॉक्यूमेंट्स पे है वो चेंज नहीं हो सकता है। तो यहाँ से कस्टमर के लिए बेटर चीज़ यह है कि कस्टमर के साथ वो कोई मिसगाइड या उसको वो नहीं कर सकता ना, उसके साथ दो नंबर ही नहीं कर सकता। तो उसके इनके लीगल डॉक्यूमेंट्स इनको मैं दिखा देता हूँ ना। इसके अंदर जो सीरियल नंबर मेंशन हुए हैं तो आप वो सीरियल नंबर जो है ना पैनल्स के जो अंदर पंच हुआ है ना, अंदर जहाँ पे लिखा होता है, ठीक है, वो उसके साथ आप मैच करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये ओरिजिनल पैनल ही हमने परचेस किया है, ठीक है। बाकी जो स्कैनर वाला तरीका आपको QR कोड स्कैनर और दूसरा जो आपको बताया वो आप कर सकते हैं, और इस तरीके से भी इसको चेक कर सकते हैं साइट पे जाके भी सीरियल नंबर डाल के, ठीक है। तो व्यूअर्स, अब मैं भाई से पूछूंगा कि इसका रेट क्या है, फाइनल क्या रेट ये आपको मिल सकता है, और अगर मेरे रेफरेंस से आप इस शॉप पे विजिट करते हैं, शॉप का एड्रेस जो है वो जैसा कि आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा होगा, तो फिर ये आपको क्या रेट मिलेगा, क्या डिस्काउंट होगा? तो ब्रदर, आप जो डिस्काउंट कर सकते हैं, जो मेरे व्यूअर्स हैं अगर आपके पास परचेज करने आते हैं मेरे रेफरेंस से, तो उनको आप क्या डिस्काउंट देंगे? वैसे जो मार्केट प्राइस है हीमो सिक्स की वो 65 रुपीज़ पर वाट जो मार्केट प्राइस है। तो हमारा ये सिस्टम है, हम आपको पता है पूरे पूरे जो होते हैं होल सेल पर काम कर रहे हैं डेट कंपनीज के साथ, तो हमारा ये होगा कि जो प्राइस होल सेल होती है वो 63 रुपीज़ पर वाट आपके लिए हो जाएगी, ठीक है। वैसे जो मार्केट प्राइस है वो 65 है, ओरिजिनल जो लीगल डॉक्यूमेंट के साथ पैनल निकले हैं। बाकी इसमें आते हैं नॉन डॉक्यूमेंट्स वाले पैनल, ठीक है, तो वो वाले अगर आप लेंगे तो नॉन डॉक्यूमेंट्स वो आपको 5-7 रुपये पर वाट सस्ता मिलेगा, लेकिन वो ओरिजिनल लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं होंगे, वो वेरीफाई नहीं होगी प्लेट। ये वाली 100% आप हर लिहाज से वेरीफाई कर सकते हैं इस पैनल को, यानी हाइमो 5 और हाइमो 6 दोनों विदाउट डॉक्यूमेंट मार्केट में लोगों के पास मौजूद है, तो उसमें फ़र्क जो है वो आप कह रहे हैं तकरीबन 5 से 7 रुपये, इसका मतलब है कि अगर ये 63 है तो 55-56, राइट। अच्छा, एक आखिरी सवाल आपसे ये कि कराची में इसका रेट जो है वो हमने जो लिया है वो है 58 रुपीज़ पर वॉट, जो लास्ट रेट हमने 2-3 दिन पहले लिया था। तो जैसे कराची में एक 2-3 शॉप्स हैं, वहाँ से जब मैंने चेक किया तो पहले मिला 60-61, बाद में जब चेक किया तो मिला 58। तो कराची की प्राइस और रावलपिंडी की प्राइस में तकरीबन कितना डिफरेंस जो है वो हमें, जो मुझे देखने में नज़र आ रहा है वो 5 रुपये पर वॉट नज़र आ रहा है, लेकिन अगर आप इस्लामाबाद में जाएँ या रावलपिंडी की और शॉप्स पर जाएँ तो क्या आपको यही 63 मिलेगा या फ्लक्चुएट करेगा? ऑब्वियसली फ्लक्चुएट करेगा, क्योंकि इस्लामाबाद आप जाते हैं, इस्लामाबाद के रेट्स और पिंडी के रेट्स में काफ़ी फ़र्क होता है, क्योंकि इस्लामाबाद में एक्सपेंसिव है, क्योंकि इस्लामाबाद के कस्टमर और पिंडी के कस्टमर में काफ़ी फ़र्क है। और दूसरी चीज़ ये है कि जो मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स और जो नॉन डॉक्यूमेंट्स वाला बताया है, ठीक है, जो डॉक्यूमेंट्स वाला पैनल है ना, ठीक है, तो वो आपको इतने में ही मिलेगा, 63 से नीचे नहीं आपको पिंडी में। जो कराची की आप बात कर रहे हैं, ठीक है, कराची में ये रेट है तो आपको पता है रुपया 2 रुपये आने में लग जाता है, 60-61 में पहुंच पड़ता है। और अगर हम लाहौर की बात करें, लाहौर की करते हैं, लाहौर में भी आपको पता है 50 पैसे रुपया तो पड़ ही जाएगा ना, यानी कि अगर हम 58 कराची में समझ लें, हाँ, तो लाहौर में तकरीबन 60 के करीब होगा, हाँ 60 के करीब होगा, और 63 समझ लेंगे शायद थोड़ा सा और 1-2 रुपये आपको ज्यादा वहाँ पे 65 से कम नहीं होगा। ये वाली जो मार्केट है पिंडी की मेन, जो बड़ी तीसरी मार्केट है, यहाँ पे आपको पता है कंपटीशन टफ है और मेन डिस्ट्रीब्यूटर बैठे हुए हैं, तो इसमें यहाँ पे है कि जितना मिनिमम से मिनिमम हो सकता है रेट, तो हम कस्टमर को कोशिश करते हैं मिनिमम से मिनिमम हो। रावलपिंडी में सबसे बड़ी मार्केट सोलर की कौन सी, किसको आप कहते हैं? ये पिंडी DAV कॉलेज रोड, जी खड़े हुए, पाकिस्तान की, ये पाकिस्तान की तीसरी बड़ी मार्केट है। पहले नंबर पे कराची रीगल सदर है, सेकंड पे लाहौर हाल रोड है, और सेकंड पे पिंडी DAV कॉलेज रोड है। ये तीन बड़ी मार्केट है इलेक्ट्रॉनिक्स की, ठीक है। लेकिन सोलर पैनल्स जो हैं, सोलर पैनल्स अगर आपको रिक्वायर्ड हो तो कॉलेज रोड के अलावा भी रावलपिंडी में कहीं ऐसी जगह हैं जहाँ वो साइड्स पे जो लोग बैठे हुए हैं, ऑफिस वगैरह बना के बैठे हुए हैं, ठीक है, उनके पास होते हैं, उन्होंने आप समझ इतना स्टॉक रखा नहीं होता, वो आप समझ लें कि ऑन ऑर्डर ही काम करते हैं, कि जब कस्टमर आता है फिर ऑन ऑर्डर परचेजिंग करते हैं और सारी चीज़ें करते हैं, ऑन स्टॉक उनके पास अवेलेबिलिटी नहीं होती। अगर हम जिनको कैनेडियन की बात करें, क्या ये भी आपके पास मौजूद है? जिनको कैनेडियन वो भी अवेलेबल होते हैं। उनकी क्या प्राइसेज हैं? जिनको कैनेडियन की आजकल जो चल रही है प्राइस, वो तकरीबन आप समझ लें कि 57-58 चल रही है पी टाइप की, यानी कि तकरीबन आप ये कह सकते हैं कि 55 से 60 के दरमियान में जी आपको पर वॉट, हाँ, जो एन टाइप होगी और इसकी होगी हीमो 6 है, इसकी प्राइस ऑलमोस्ट एक लेवल पे आती है, एक लेवल पे थोड़ा सा 500-700 रुपये, 800 का, लेकिन
कस्टमर के लिए ये बेटर चीज़ है कि वो लेटेस्ट चीज़ पे जाए तो वो उसके लिए ज़्यादा बेटर। आप जो रिकमेंड करते हैं वो लॉन्जी के जो है हाइमो सिक्स रिकमेंड करते हैं? हाइमो सिक्स इस वजह से रिकमेंड करते हैं क्योंकि इसमें यह है कि कस्टमर को बेनिफिट है इस चीज़ का, क्योंकि कस्टमर लेता है सर्दी गर्मी दोनों के लिए 12 महीने के लिए। अगर तो 6 महीने के लिए हो तो फिर तो ये भी चल जाएगी, हीमो 5, हीमो 4, हीमो 3, ठीक है। लेकिन हीमो 6 का लगाने का मकसद ये है कि ये आपको 12 महीने आपको अच्छी में सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी आपको यही देगी हीमो 6 की। लेटेस्ट पर जो मॉडल है 22.5% पर सेल एफिशिएंसी है, पहले जो आ रही थी उसकी एफिशिएंसी थी 20%, 20.5%, उससे पहले जो मोनोपोली आती थी उसकी थी 17-18%। तो आप समझ लें कि अब लेट फॉर नेक्स्ट ईयर हो सकता है हीमो 7 आ जाए, उसकी टेक्नोलॉजी से भी बेटर होगी, तो कस्टमर ऑब्वियसली उस चीज़ पे जाएगा जो सबसे बेस्ट। इसके अलावा वारंटी भी इंक्रीज हुई है? हाँ, इसकी वारंटी भी इसकी इंक्रीज 15 साल इसकी जो है, 15 ईयर्स इसकी प्रोडक्ट वारंटी है, एम्पेयर वोल्टेज की, और 25 ईयर इसकी लाइफ वारंटी है। ठीक है, तो बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया और आपने रेट जो है वो उससे हमारे नाज़रीन को जो है वो आगाह किया। तो व्यूअर्स, आई होप के आपको जो है वो ताज़ा तरीन जो है वो रेट्स मिल गए होंगे सोलर के, और आपने देखा कि सोलर की प्राइसेस कैसे कम हो गई हैं, पहले प्राइसेस कहाँ थी और ऐसा ऐसा कैसे प्राइसेस जो हैं वो कम होती जा रही हैं। तो आई होप के आपको ये वीडियो जो है वो पसंद आई होगी, और चैनल पे अगर आप नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को दूसरों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि एक आम आदमी तक ये सारी नॉलेज जो है पहुँच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।